एक बार की बात है, एक शेरनी ने जंगल में एक बच्चे को जन्म दिया, लेकिन जन्म देने के तुरंत बाद ही उसकी मृत्यु हो गई। उसी समय वहां से कुछ भेड़ों का झुंड गुजर रहा था। उस नवजात शेर के बच्चे को देखकर वे उसे अपने साथ ले गए। शेर का वो बच्चा, जिसने अभी अभी इस दुनिया में कदम रखा था, अब उन भेड़ों के साथ रहने लगा। धीरे धीरे वो खुद को भी एक भेड़ समझने लगा। उसने कभी मांस नहीं खाया, भेड़ों की तरह घास खाने लगा। उसे पता ही नहीं था कि एक शेर क्या होता है, कैसे रहता है और कैसी उसकी जिंदगी होती है। उसे ये तक नहीं मालूम था कि वो खुद एक शेर है, क्योंकि उसके चारों तरफ सब भेड़ें ही थीं। समय बीतता गया और वो शेर का बच्चा अब एक जवान शेर बन चुका था। एक दिन जंगल में घूमते हुए एक बूढ़े शेर की नजर उस जवान शेर पर पड़ी। वो हैरान रह गया कि एक शेर भेड़ों के साथ कैसे रह रहा है। बूढ़ा शेर उसकी असलियत उसे बताना चाहता था। तभी मौका देखकर उसने झुंड पर हमला कर दिया। जैसे ही बाकी भेड़ों ने शेर को देखा, वे डर के मारे भागने लगीं और उनके साथ वो जवान शेर भी डरकर भागने लगा। बूढ़ा शेर दौड़कर उस जवान शेर को पकड़ लेता है। डरते हुए वो जवान शेर कहता है, प्लीज मुझे मत मारो, मैं एक सीधी सादी भेड़ हूं, मुझे छोड़ दो। वो कांप रहा था, एक भेड़ की तरह। ये देखकर बूढ़ा शेर और भी हैरान हो गया, लेकिन वो समझ गया कि मामला क्या है। बूढ़ा शेर उसे एक नदी के किनारे ले गया और बोला, इस पानी में खुद को देखो। जैसे ही उस जवान शेर ने अपने आप को नदी में देखा, वो दंग रह गया। उसने देखा कि वो भेड़ों जैसा नहीं, बल्कि एक शेर जैसा दिखता है, ताकतवर, रौबदार। उस एक पल में उसे अपनी असली पहचान समझ आ गई और उसी क्षण उसने शेर की तरह दहाड़ मारी। उसकी दहाड़ से पूरा जंगल गूंज उठा। उसे अपनी शक्तियां याद आने लगी जो अब तक छिपी थीं। उसे वो ऊर्जा महसूस हुई जो उसने पहले कभी नहीं की थी। उसे एहसास हुआ कि जो जीवन वो अब तक जी रहा था, वो सच्चाई नहीं, सिर्फ एक मानसिक भ्रम था। अब उसे अपनी असली पहचान मिल चुकी थी। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि आपकी असली शक्ति आपके भीतर छिपी होती है, लेकिन कई बार समाज, माहौल और डर उसे ढक देते हैं। दूसरों की सोच से खुद को मत परिभाषित करो। आप शेर हो, सिर्फ अपने भीतर झांको, पहचानो और दहाड़ मारो, क्योंकि एक बार जब आप अपने आप को पहचान लेते हैं, तब ना कोई आपको रोक सकता है और ना आपकी सफलता को।